दोस्तों आखिर कैसे इस बंदे ने गजब जुगाड़ लगाकर अपनी नैनो कार को हेलीकॉप्टर में बदल दिया, जानकर आप भी यकीन नहीं कर पाएंगे। दरअसल बिहार के रहने वाले मिथिलेश कुमार के पास एक टाटा नैनो थी जिसे चलाकर वो काफी बोर हो चुके थे। इसलिए एक दिन उनके दिमाग में एक शानदार आइडिया आया और फिर 2 लाख रुपए लगाकर उन्होंने अपनी नॉर्मल सी दिखने वाली नैनो कार को बिल्कुल हेलीकॉप्टर जैसे मॉडिफाई कर दिया। वे इस गाड़ी को लोगों की शादी में किराए पर भी देते हैं, जिसके लिए उसे अच्छे से सजाया जाता है। वे इसके लिए करीब 15,000 रुपए चार्ज करते हैं। हालांकि उनकी ये गाड़ी हेलीकॉप्टर जैसी दिखती है पर उड़ नहीं सकती, लेकिन मिथिलेश का कहना है कि एक दिन वो वैसी गाड़ी भी जरूर बनाएंगे जो हवा में भी उड़ सके। पर उनकी इस गाड़ी की हर कोई तारीफ करते नहीं थकता। दोस्तों ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।